الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين وقال الله تعالى في مقام آخر ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم وقال الله تعالى في شأن حبيبه إجلالا وإكراما ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الامي وعلى ال سيدنا ومولانا محمد النبي الامي الذي قرنت البركه بذاته ومحياه وتعطرت العوالم بطيب ذكره ورياه السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ بزرگان ملت و عزیزان محترم اللہ جل شانہ و عم نوالہ کا بے انتہا شکر ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے امت بابرکہ میں پیدا فرمایا اور ہمیں اللہ والوں سے نسبت عطا فرمائی. اسی نسبت کے طفیل ہم یہاں اس ہفتہ واری مجلس میں جمع ہے. ہمارا سلسلے گفتگو یہ تھا کہ ہم اپنی نماز کو باطنی حیثیت سے درست کریں. سب سے پہلے اس موضوع کی اہمیت کو سمجھنا بہت ضروری ہے کیونکہ آج کل دینداری اور دینداروں کا بھی ماحول رسماً رہ گیا ہے. رسمی طور پر دین کی پابندی ہماری عادت بن چکی ہے. اسی لیے ہمارے عبادتوں کے اثرات ہمارے قلب پر مرتب نہیں ہوتے, جس کی علامتیں ہم اپنی زندگی میں محسوس کرتے ہیں. وہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے, علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے اس پر بڑا عجیب رونا رویا ہے. رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی, فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی. اذان تو وہی ہے مگر اس اذان کے سننے کے بعد جو کیفیت صحابہ اکرام کی ہوتی تھی وہ کیفیت آج نہیں ہے. نماز تو وہی ہے جو صحابہ اکرام پڑھتے تھے, وہ بھی سورہ فاتحہ ہی پڑھتے تھے, ذمہ سورہ ہی پڑھتے تھے. ان کے رکوع کی تسبیح اور ہمارے رکوع کی تسبیح بھی برابر ہے,
उनके सजदों की तस्बीहात हमारे सजदों की तस्बीहात बराबर है, मगर क्या बात है, उनके नमाजों में जो कैफियत थी हमारे नमाजों में वो कैफियत नहीं है। नमाज इंतहाई अहम मसला है इंसानी जिंदगी में, इसीलिए कुरान करीम हर थोड़ी गुफ्तगू के बाद नमाज का जिक्र ला के रख देता है। इसका खुलासा नमाज का यह है कि बंदा मौला की तरफ मुतवज्जे हो जाए, वो दुनियावी मसरूफियत में बरकरार रहे, उसके बावजूद वो अपने मौला के साथ जुड़ा रहे, उसकी तवज्जो उसकी तरफ रहे। ये जिस्म और उसके आज़ा और दुनियावी मशागिल वो तो दुनिया की तरफ है, मगर दिल जो है मौला की तरफ रहे, इसका ताल्लुक दुनिया से न रहे, वो अल्लाह तबारक व तआला चाहते हैं। जैसे देखिए हमारी नमाजों में कोताही और उसकी वजह से हमारे कल्ब बातिन खाली होने की वजह, जिस तरह से हमें नफ्स के चाहतों का एक मज़ा है, उस तरह रूहानी चाहतों का मज़ा नहीं है। जैसे किसी शख्स को चाय की आदत है और चाय के बड़े शौकीन हैं, बाद उनमें से ऐसे है कि थोड़ी देर तक वो चाय नहीं पिए तो वो इंतहाई बहुत बड़ी महरूमी का तस्वूर करते हैं कि मैं बहुत बड़ी चीज से बहुत देर से दूर हूं। वो उनकी तलब है, वो चाहत हो गई, अगर चाय नहीं मिली तो वो रह नहीं सकते। खाना ताखीर हो गया, खाने में ताखीर हो गया या कुछ कमी ज्यादती हो गई, बर्दाश्त कर लेते हैं, मगर इस चीज को बर्दाश्त नहीं कर सकते। ये जो हमारे रोजमर्रा की आदतें हैं जिससे हमारा शौक और ज़ौक वाबस्ता है, ये चीजें बता रही है कि ये जो शौक दुनियावी आदतों से है और दुनियावी चाहतों से है, नफ्स की आदतों से, नफ्स की चाहतों से है, ये चाहते और ये आदतें, ये शौक और ये ज़ौक रूहानियत के साथ होना था, इबादतों के साथ होना था। जैसे एक नमाज होते ही दूसरे नमाज की तलब और हर थोड़ी देर के बाद नमाज की तरफ मुतवज्जे होने की चाहत, जिस तरह भूखे को खाने की चाहत रहती और इंतहाई शदीद गर्मी की हालत में प्यासे को पानी की तलब रहती है, ठंडे पानी की तलब रहती है, इंतहाई धूप और गर्मी का माहौल है, ऐसे वक्त किसी शख्स को ठंडा रूह अफजा पेश कर दिया जाए। अब इसका नाम ही रूह अफजा रख दिए लोग, उसको कहां से इल्हाम हो गया नहीं मालूम। रूह अफजा का मतलब ताजा करना, रूह को ताजा करने वाली चीज। यकीनी सी बात है वो पीते ही इंसान के अंदर एक ताजगी पैदा होती है, रूह की ताजगी तो नहीं है, अलबत्त वो जिस्मानी एक कैफियत और खुशी का सामान है, लेकिन एक माहौल मैं अर्ज कर रहा हूं। ये मिसाल मैं इसलिए दिया हजरत सैयदना अली मुर्तजा शेर खुदा रजी अल्लाह तआला अन्हु से लोगों ने पूछा, ताबीन ने गालिबन पूछा कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तुमको कितनी मोहब्बत थी। आपसे सवाल किया गया कि आप सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितना चाहते थे। ये चाहत और मोहब्बत है ना, इसकी कोई मिकदार नहीं है दुनिया में, इसकी ना कोई लंबाई है ना चौड़ाई है, ना कोई पैमाना है ना कोई पैमाइश है, ना माप है ना नाप है इसका। कितनी मोहब्बत है कोई हद ही नहीं, ये चीज तोले जाने वाली नापे जाने वाली चीज नहीं है। मगर हर मुहिब जो है अपनी मोहब्बत का इजहार किसी मिसाल से कर सकता है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इंतहाई ताज्जुब खैज मिसाल देकर समझाया आपने कि हमको सरकार दो आलम से कितनी मोहब्बत थी। आप फरमाते हैं, अरब की शदीद गर्मी हो,
और कोई शख्स उस गर्मी में प्यास महसूस कर रहा हो, तो पूछने वाले अरब थे वो अच्छी तरह समझ गए कि वो गर्मी कैसी होती है। जुबान पर जो थूक है वो भी सूख जाता था, यहां तक कि मुंह खुलना भी मुश्किल था। ऐसी गर्मी की हालत में उस प्यासे को ठंडे पानी से जितनी मोहब्बत और चाहत रहती, उससे कई दर्जे बढ़कर हमको सरकार दो आलम से मोहब्बत थी। मिसाल अदना होती है, मुकम्मल नहीं होती। तो एक मिसाल बता रहे हैं, मिसाल देकर कि इतनी चाहत थी। तो अब हमारी चाहतें देख ले, हम किसकी तरफ है हमारी चाहत? खाने की चाहत, सोने की चाहत, पहन ओढ़ने की चाहत, बाहर घूमने की चाहत, काम कुछ भी नहीं रहता, खाली बाहर घूम के आने की चाहत रहती, बाजार देख के आएंगे, बाजार देखते से दिल भर जाता उसका। कई ऐसे लोग हैं, काम तो नहीं रहता, थोड़ा बाहर घूम के आ जाएंगे, तबीयत फ्रेश होती, ये भी नाम दे देते उसको, दिल लग जाता। तो ये दिल लगाने की चीजें हैं, क्योंकि दिल में से पहले वही चीजें थी, दिल में पहले से वही चीजें थी। तो हर एक का दिल जिससे लगा हुआ है, वो चीज मिलते ही उसका दिल खुश हो जाता। जिसका दिल मौला से लगा हुआ है, वो नमाज में आते ही उसका दिल खुश हो जाता, उसके दिल की कैफियत बदल जाती थी। अजान जब होती तो सहाबा इकराम रजी अल्लाह अन्हुम अजमईन के चेहरों का रंग बदल जाता था। अब हम नमाज में ठहरने के बाद भी रंग नहीं बदलता, अंदर का रंग नहीं बदला तो बाहर का रंग कैसे बदलेगा? पहले ये तसव्वुर लेकर ठहरते ही नहीं कि हम किसकी बारगाह में ठहरे हुए हैं। ये जो वसवसों की रुकावटें हैं, आज उसके बारे में असल में अर्ज करना है। नमाज में जो गफलत है और तवज्जो बाहर होने की जो रुकावटें हैं, वो आज हम डिस्कस करेंगे। पहले हम ये तसव्वुर लेकर नहीं ठहरे कि हम मौला के सामने ठहरे हुए हैं, सिर्फ आदत और रोजाना आए, वजू बना लिया और रकात बांधकर ठहर गए। क्या हो रहा है, किसके साथ मामला हो रहा है, किसके सामने आ रहे हैं, किसके रूबरू है, उसका कोई तसव्वुर और कोई इस्तेहजार लेकर नहीं ठहरे, जिसकी वजह से हमारा दिल वहां नहीं लगा। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, इन्नल अब्द युनाजी रब्बहु मा दामा फी सलाती। बंदा जब तक नमाज की हालत में रहता है, रकात बांधने से लेकर सलाम फेरने तक, अपने मौला से काना पूसी करता है, सरगोशी करता रहता है, जैसे कोई अपनी खास दिल की बात, राज की बात किसी खास दोस्त के कान में करता है। कान पर हाथ रखकर, अपने मुंह के सामने हाथ रखकर, उसके कान की तरफ अपने मुंह को लगाकर जिस तरह से सरगोशी करता है, उस मानिन बंदा नमाज की हालत में अपने मौला से बात करता है। ये जो सरगोशी की मिसाल हुजूर दे रहे हैं, युनाजी रब्बहु, अपने रब से मुनाजात करता है, सरगोशी करता है, मुंह पर हाथ है और उसका कान है, कान और मुंह दोनों इस तरह से करीब हो गए कि तीसरे को वहां आने का कोई इम्कान ही नहीं है। ये सरगोशी की मिसाल इसलिए हुजूर दे रहे हैं कि बंदा और मौला है तो तीसरे का वहां क्या काम है, इधर बंदा है उधर मौला है, तीसरे की तरफ ख्याल जाने का क्या तसव्वुर है। तो ये हुजूर खुद इसमें तालीम दे रहे हैं कि तुम नमाज में ठहरो तो ये ख्याल करके ठहरो कि तुम्हारे मुंह के सामने तुम्हारे मौला के कान हैं, तुम्हारे कल्ब के सामने तुम्हारे मौला, इस तरह आपस में खुर्बत है, इस तरह करीब है, इस तरह साथ है कि दरमियान में किसी का तसव्वुर ही नहीं है। ये कैफियत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खींच कर बता रहे हैं, इन्नल अब्द युनाजी रब्बहु मा दामा फी सलाती। जब तक हालत नमाज में रहता है, इसकी ये कैफियत होनी चाहिए, ये कैफियत होती है। चुनांचे हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, जब मैं अपने मौला से बात करना चाहता हूं तो नमाज के लिए ठहर जाता हूं, और जब मौला की बात मैं सुनना चाहता हूं तो मौला का कलाम पढ़ने लगता हूं। उनकी बात सुनना है तो उनका कलाम पढ़ो, गोया के मौला बात कर रहे हैं,
कैसा बात कर रहे हैं, हमारी जुबान से ही हमसे बात कर रहे हैं, जुबान हमारी है, कलाम उनका ही है ना, वहां जो कलाम है वो भी उनका है, इस जुबान से जो कलाम निकल रहा है वो कलाम भी मौला का ही है, मौला का ही कलाम है, इसे कलाम क्या है। कुरान में अजीब अल्लाह ताला ने जिक्र किया मूसा अलैहिस्सलाम का वाकया, जहां कहीं मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से बात करने का जो वाकया आया वहां अल्लाह ने हमेशा यही कहा कि अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम से बात किया, कहीं ये जिक्र नहीं है कि मूसा ने अल्लाह से बात किया। वकल्लमल्लाहु मूसा तकलीमा, अल्लाह ने मूसा से बात किया तकलीमा, कल्लमल्लाहु मूसा तकलीमा, अल्लाह ही मूसा से बात किया। हर जगह दूसरे मकाम पर भी है, मिनहुम मन कल्लमल्लाहु, तीसरे पारे की इब्तदाई आयत में वो मिनहुम मन कल्लमल्लाह, अंबिया में से बास वो है जिनसे अल्लाह ने कलाम किया। मा काना लिबशरिन अन युकल्लिमहुल्लाह, किसी बशर की ये शान ही नहीं कि वो अल्लाह से बात करे। जब अल्लाह तबारक व ताला से की तरफ बंदा रुजू होता है तो उसको इनाबत या तवज्जो कहते हैं। अब जाहिर सी बात है बहुत से वाकयात हम सुनते हैं मूसा अलैहिस्सलाम के, कि मूसा अलैहिस्सलाम भी अल्लाह से बात किए हैं, ये सवाल पैदा होता है खुद ब खुद, फिर मूसा अलैहिस्सलाम भी अल्लाह से बात किए हैं तो अल्लाह कह रहा है कि अल्लाह ने मूसा से बात किया। अल्लाह को कलीम मूसा नहीं कहते, मूसा अलैहिस्सलाम कलीमुल्लाह कहते हैं, मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह को बात करने वाले, अल्लाह से बात करने वाले हैं। क्या क्या तमाशा है ये, मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से बात किए हैं इसीलिए कलीमुल्लाह का नाम पड़ा है, अल्लाह कह रहा है कि नहीं मैं बात कर रहा हूं उनसे, तो इसका मतलब ये हुआ कि कलाम के जिहत दो है मगर कलाम की सिफत एक है। उधर मौला के तरफ से कलाम आ रहा है तो भी मौला का कलाम है, और यहां मूसा अलैहिस्सलाम से भी जो कलाम जाहिर हो रहा है वो भी मौला का कलाम है, वो भी मौला का कलाम है। ये मौका मिलना बहुत बड़ी बात है ना, ये सिर्फ मूसा अलैहिस्सलाम के लिए क्यों इंतखाब हुआ, दूसरे अंबिया भी तो थे, हर नबी से अल्लाह ताला इस तरह बात नहीं किए, मूसा अलैहिस्सलाम से ही बात किए। हर नबी को एक खास सिफत की तजल्ली होती थी, नबी वैसे ही अल्लाह के तमाम सिफात के हामिल होते थे लेकिन एक खास सिफत हर नबी की एक खूबी होती थी, मौजिजा बनकर सारे अंबिया आए, सरापा मौजिजा बनकर, मौजिजा लेकर सारे अंबिया आए, सरापा मौजिजा बनकर मोहम्मद मुस्तफा आए, तो सारी सिफात लेकर सरकार द्वारा तशरीफ लाए। बात तो ये थी, तो जिसके अंदर जिस सिफत का इस्तेहजार था उस सिफत को अल्लाह तबारक व ताला, जिनके अंदर जो इदराक था वो सिफत अल्लाह तबारक व ताला उनसे खास कर दी। मूसा अलैहिस्सलाम भी जब मौला से बात करते थे तो गोया उनको इदराक था कि ये कलाम मेरा नहीं है। खैर ये बात दूसरी तरफ निकल गई, तो बात ये करना है कि बंदा जब तक नमाज में रहता है वो अपने परवरदिगार से सरगोशी करता रहता है, सरगोशी करता रहता है, कितनी बड़ी बात है, हर वक्त गए मौला से बात किए, ये बड़े बड़े लोगों से बात करने की मिलने की बड़ी तड़प रहती है, मौला हर वक्त हाजिर हो गए बात करने के वास्ते, खुद बुला रहे हैं वो, हय्या अला सलाह, बंदे आ मेरे पास, मुझसे बात करने के वास्ते आ, जो बोलना है मुझसे बोल, तेरे दुख दर्द जो भी है मुझसे सुना। दोस्ती होती तो मजा कुछ और होता, वो दोस्ती वो ताल्लुक नहीं है ना, वो राबेता वो ख्याल नहीं है, इसको पहले हम बिल्कुल मामूली चीज समझे। कोई शख्स हमारे दरमियान किसी को कत्ल कर दिया, कोई चोर आकर बैठ जाए, कोई जानी आकर बैठ जाए, मालूम हो कि ये फला शख्स है, हम कितनी नफरत से देखेंगे उसको, बेनमाजी अगर आके बैठे तो उसको नफरत से देखते हम, उसको एक मामूली बात है समझते हैं हम उसको, पहले उसकी अहमियत ही नहीं है हमारे पास। जिस तरह से कत्ल एक गुनाह है, जिना गुनाह है,
چوری گناہ ہے، اس سے بڑھ کر نماز چھوڑنا گناہ ہے۔ اور نماز میں یہ خیال اور یہ کیفیت نہیں ہونا نماز کی روح نہیں ہونا برابر ہے۔ جو کیفیت اب میں عرض کر رہا ہوں، نماز پڑھے اور چلے گئے، ایک تکلیف بھی، ایک بات بھی ہم تھوڑی دیر کے لیے بھی تصور نہیں کیے کہ میں مولا سے بات کر رہا ہوں، ان کے سامنے تھا، کوئی فائدہ ہی نہیں ہوا، اس سے کوئی فائدہ ہی نہیں ہوا، نماز پڑھ لیا اور چلے گئے۔ اسی لیے نماز کے اثرات کچھ بھی مرتب نہیں ہوئے۔ نماز سے پہلے جو کیفیت تھی، نماز پڑھنے کے بعد بھی وہی پریشانی ہے۔ کسی اپنے خاص دوست سے ہم اپنا غم اور دکھڑا سنائے تو دل ہلکا ہو جاتا، مولا سے سنا رہے ہیں، مصیبت ٹل جانا یا ختم جانا یہ مقصد نہیں ہے، ان کو سنا دیے بس، ان کو سنا دیے بس، مولا کو سنا دیے۔ اب یہ خیال ہونا نا، وہ سن رہے ہیں، وہ سن رہے ہیں، ان کے سامنے میں ہوں، یہ خیال جب تک نہیں آتا نماز کا کوئی فائدہ نہیں ہے ہمارا۔ دیکھیے ایک مثال، ایک خزیہ سمجھیے، عبادت ایک معاملہ ہے، اس میں ایک عابد ہے اور ایک معبود ہے۔ نماز ایک عبادت ہے، یہ نماز پڑھنے والا عابد ہے، اور جس کی نماز پڑھ رہا ہے وہ معبود ہے، اور ہر فعل کا یہ تقاضا ہے کہ اس فعل میں، فعل کہتے ہیں کسی بھی کام کو، اس کام کے کرنے والے کو فاعل کہتے ہیں۔ نماز ایک فعل ہے اور اس فعل کو کرنے والے کو نمازی کہتے ہیں، مصلی کہتے ہیں۔ اب اس میں ہر فعل میں جس کے ساتھ فعل ہو رہا ہے، وہ ساتھ ہونا، اس کا آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ رابطہ ہونا ضروری ہے۔ جیسے میں نے کسی کو مارا اور وہ کہیں دور بیٹھ کے ہے، میں ہاتھ تو گھما دیا، اس کو ہاتھ لگائی نہیں، ہاتھ تو مارنے کی طرح میں پھیر دیا مگر ہاتھ اس کے جسم کو لگائی نہیں، تو کیا یہ مارنے میں شمار ہوگا؟ ہے اب میں کہہ رہا ہوں میں تو مار دیا بھائی، بس اس کے جسم کو میرا ہاتھ لگا تو یہ میرا جو مارنے کا فعل ہے، یہ فعل مکمل ہو سکتا ہے۔ ہم عبادت تو کیے مگر ہماری عبادت میں معبود ہی نہیں ہے، تو عبادت کیسے مکمل ہوئی ہماری؟ عبادت کیسے مکمل ہوئی؟ جیسے اس کی مثال اور آگے نفسیات کے ذریعے سے سمجھیں گے، ہم شادی کرنے بیٹھے، دلہن ہی نہیں ہے، خود تیار ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں، شادی ہو جاتی ہے، پوری دعوتیں، پورا انتظام ہے، دلہن ہی نہیں ہے، شادی ہو سکتی؟ جس سے عقد کر رہے ہیں اس کا بھی اسی محفل میں ہونا ضروری ہے، اور دونوں کے طرف سے ایجاب، ایک کے طرف سے ایجاب اور دوسرے کے طرف سے قبول ہونا، میں نے تم کو فلا مہر کے عوض اپنی زوجیت میں لے لیا، اور ادھر سے بھی جواب آنا، ہاں میں اتنے مہر کے عوض آپ کے زوجیت میں آ گئی، مجھے قبول ہے۔ دونوں طرف سے قبول ہونا، اب ایک قبول کر کے بیٹھ کے ہے، سامنے آ تو قبول کرنے کے لیے تیاری نہیں ہے، کیونکہ ہماری صورت اس لائق نہیں ہے، ہم پوچھے بھی نہیں کہ کیا یہ نماز آپ کو قبول ہے، کیا یہ صورت آپ کو قبول ہے، اس کا کوئی تصور ہی نہیں ہے، ہم پڑھ لیا اور چلے گئے۔ بھائی جس کے لیے نماز پڑھے ہیں، کیا وہ ملا ہے یا نہیں ہے؟ وہ تو ملا ہی نہیں ہے۔ تو اس نماز کا فائدہ کیا ہے؟ یہاں تو عبادت مکمل ہی نہیں ہوئی، کیونکہ جس عابد کو معبود نہیں ملا اس کی عبادت ناتمام ہے، نامکمل ہے۔ جو میں سر بسجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا، تیرا دل تو ہے صنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں؟ سر تو سجدے میں ہے، سر تو سجدے میں ہے، دل سجدے میں نہیں ہے۔ کبھی آئے حقیقت منتظر، نظر آ لباس مجاز میں، کہ ہزاروں سجدے ترس رہی ہے میری جبین نیاز میں۔ جو میں سر بسجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا، تیرا دل تو ہے سنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں؟ یہ علامہ اقبال کا شعر ہے،
नमाज को किस तरह समझे है, बहुत अच्छे अच्छे अंदाज में बयान किए नमाज की कैफियत क्या है। अब बोलने वाले लोग हैं, वो दाढ़ी नहीं है, वो नहीं है, ये नहीं है, इतनी बड़ी बात कहने वाला क्या दाढ़ी नहीं रख सकता? दरमियान में कुछ तो धोखा हुआ होगा। हमारी बहुत बड़ी खामी क्या है मालूम? किसी के अंदर हजारों खूबियां नजर आई, एक कहीं खामी नजर आई तो उसी को देखेंगे हम। ये दरिंदरा नहीं बोलते नहीं, वो है नहीं। वो है जिस्म के किसी अजू को कैंसर हो गया तो उस एक अजू का इलाज कर सकते। सोच और ख्यालात को कैंसर लग गया तो क्या करेंगे? उसका इलाज ही नहीं है। अब तो खैर कितनी बड़ी बात बोल रहे हैं। जमीन कह रही है क्यों मेरे ऊपर सजदा किया, ये नक्शा खींच रहे हैं, क्यों अपने पेशानी को झुकाया, दिल तो तेरा नहीं झुका, तेरा दिल तो किसी सनम के साथ लगा हुआ है, इस नमाज में इस सजदे में तुझे क्या मिलेगा, तेरा मौला ही नहीं है। सर तो सजदे में, ख्यालात तो कहीं नहीं, वहां है या है, गोया कि हम अल्लाह के सामने एक एक्टिंग कर रहे हैं, गोया कि अल्लाह के सामने एक एक्टिंग जतला रहे हैं। इसके लिए बहुत बड़ी पीछे से कारकर्दगी है, कारकर्दगी है। जब तक इसकी तड़प, इसकी चाहत, इसकी लज्जत नहीं मिलती, ये नमाज भी नहीं मिलती। उसकी रुकावटें क्या है? जो हराम माल इस्तेमाल करता है कभी उसको नमाज में खुशी और खुशू नहीं मिल सकता, हराम है उस पर, हरगिज नहीं मिल सकती उसको। जो किसी भी गुनाहे कबीरा की लज्जत में है उस पर नमाज की बातिनी कैफियत नहीं खुलती, चाहे अनजाने में हो चाहे जानबूझकर हो। औलिया अल्लाह का दस्तूर क्या होता था मालूम? वो अपने बातिन को, अपने नफ्स के मेयार को, अपने नफ्स की कैफियत को नमाज के जरिए से परखते थे। क्या बात बोलूं, बहुत अहम बात है। मैं सही रास्ते पे हूं या नहीं, मेरा नफ्स इस्लाह की तरफ है या फसाद की तरफ है, सुधार की तरफ है या बिगाड़ की तरफ है, इसको कहां महसूस करते थे? नमाज में महसूस करते थे। कैसे महसूस करते थे? कभी कभी नमाज में हुजूर कल्बी तवज्जो बहक में कमी आ गई तो समझ जाते थे मुझसे कोई गुनाह हुआ, मुझसे कोई कोताही हो गई, जिसका असर मेरे नमाज के बातिन पर हो रहा है। नमाज तो पढ़ रहे हैं, नमाज छोड़ने की बात नहीं है, नमाज छोड़ने की बात नहीं है, नमाज छोड़ना तो और छूट जाना तो बहुत बड़ी बात है, उसकी तरफ भी आएंगे हम। नमाज में जो कोताही हो गई, तवज्जो बहक होने में, बातिनी नमाज में जो फर्क आ गया, उस पर भी इतने परेशान हो जाते थे, इतनी तौबा करते थे और अपने बातिन को टटोलने रखते थे कि आखिर मुझसे ऐसा कौन सा मामला सरजद हो गया जिसकी वजह से मेरा परवरदिगार नाराज हो गया, मेरे नमाज के बातिन को खत्म कर दिया। थोड़ी देर के लिए गफलत आ गई, थोड़ी देर के लिए किसी शय का ख्याल आ गया तो कुछ और ही हाल हो जाता था। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने अपने मुअत्ता में एक हदीस नकल फरमाई, सरकार दो आलम सासन के पास अबू जहम नामी एक सहाबी मुल्क शाम से जो है एक इंतहाई उम्दा कपड़ा लेकर आए, कपड़ा अच्छा था तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में तोहफे के तौर पर पेश किए, हुजूर को हदिया किए, हुजूर के नजर कर दिए, तो सरकार दो आलम सासरम उसको जेब तन फरमा लिए, पहन लिए। थोड़ी देर में नमाज का वक्त हो गया, अजां हुई, फिर इकामत हुई, तो सरकार दो आलम सासरम नमाज पढ़ लिए। नमाज पढ़ने के बाद
अपने हुजरे में गए और उस लिबास को उतार दिए और कहने लगे, ऐ आयशा, इस लिबास को, इस कपड़े को अबू जहम शामी ने पेश किया है, लिहाजा ये कपड़ा उन्हीं को पहुंचा दो और कह दो कि हालत नमाज में मेरी तवज्जो इस कपड़े की रंगत की तरफ गई है। वल्लाह सरकार की तवज्जो सारी जिंदगी में मासी वल्लाह की तरफ एक लहजे के लिए भी नहीं जा सकती, ये हमें बताने के वास्ते है। माँ इंतिकवानी हवा की जात है, वो जिस तरफ देखे उस तरफ हक ही हक है, हक उनके चेहरे को देख रहा है। कद नरा तकल्लुब वजही का फिस समा, मुंह में महबूब हम आपके चेहरे को देख रहे हैं, वो चेहरा किस तरफ है, दिल में क्या है, हम उसकी तरफ मुतवज्जे है। सरकार अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होना ये हुजूर की अब्दियत है, अल्लाह का हमेशा सरकार की तरफ तवज्जो फरमाना, इल्तिफात फरमाना, ये हुजूर की शान है, अपनी शान महबूबियत है। वो उसके बावजूद हुजूर कह रहे हैं कि मेरा ख्याल इस तरफ गया है, लिहाजा ये उनको पहुंचा दो। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैहि इहया उलूम में लिखते हैं कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जूती का तस्मा, जो डोरी है, वो पुरानी हो गई और बिल्कुल टूटने के करीब थी, तो हुजूर ने फरमाया किसी सहाबी को कि ये नया ला कर दे दो, बाजार से दूसरा लाओ, ये टूटने के करीब है। तो नया लाए तो ये डोरी निकाल दिए, वो नया तस्मा था वो बांध लिए। तो सरकार दो आलम सल्लम उन्हीं जूतियों पर नमाज अदा फरमा लिए। ये नमाज जूतियों के साथ नमाज पढ़ना ये कोई ऐब नहीं है, ये जनाजों में ठहर के हम चप्पल उतार के उसी पर ठहर के नमाज पढ़ते, फिर उतारे क्यों, उसी पर ठहरे कहीं हुए। चप्पल अगर पाक है, उसका निचला हिस्सा, कोई गिलाजत वगैरह लग के नहीं है, मट्टी वगैरह लग के है, मैल लग के है, वो कोई नापाक नहीं है, कोई नजाजत नहीं लग के है, तो उस पर पहन कर ही नमाज पढ़ सकते हैं। सलात फिन नाल जायज है, जूता पहन कर नमाज पढ़ना। तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो तस्मा बांध लिया और नमाज पढ़ लिए। नमाज के बाद वो तस्मा उतार कर वो सहाबी कहने लगे, ये उतार दो और वो जो पुराना जो तस्मा था उसी को इसमें जोड़ दो, मेरा ख्याल हालत नमाज में इस नए तस्मे की तरफ गया है। जो चीज नमाज में रुकावट बनी है उस चीज को हटा देना ये सुन्नत रसूल है और इसी से नमाज दोबारा दुरुस्त होती है। सरकार दो आलम सासम उस चीज को पसंद नहीं फरमा रहे हैं जो नमाज में मौला की तरफ रुजू होने में माने हो रही है, रुकावट बन रही है। इस तरह के अमल से कोई हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम और मर्तबा कम बिल्कुल होने वाला नहीं है। ये उम्मत को तरबियत देने के लिए, कभी हुजूर ने नमाज में भूल कर चार रकात के बजाय दो रकात पढ़ लिए हैं, ये भूल हुजूर की भूल नहीं था, हुजूर का भूल, हुजूर की नजर, ये सब अल्लाह के इख्तियार में है। मा रमैता इज़ रमैता वलाकिन अल्लाह रमा, हुजूर की शान है, हर हुजूर का फेल अल्लाह का फेल गोया के। तो ये बात अर्ज करना है कि औलिया अल्लाह के पास अपने मकाम और मर्तबे को परखने का मेयार क्या था, नमाज और नमाज का बातिन। जैसे ही नमाज में कोई खामी आ जाए, अब हमारी तो पूरी नमाज बाजारों के हवाले है, रकात बांधकर सलाम फेरने तक, अब ऐसे नमाजियों का कोई गुफ्तगू ही नहीं है उनकी। जब औलिया अल्लाह नमाज में थोड़ी देर के लिए, चंद लम्हात के लिए तवज्जुह को गैर होने पर इतना परेशान होते हैं और इतनी कमी महसूस करते हैं, तो वो लोग जिनकी पूरी नमाज गफलत की शिकार है उनको कितना फिक्र करना चाहिए, कोई जरूरत ही नहीं है। टाइम को बराबर खाना हो जाना, आराम हो जाना, सोने के लिए बराबर टाइम पे बिस्तर हो जाना, हर सहूलत बराबर हो जाना, बाकी नमाज वगैरह तो जैसे भी चाहे पढ़ लेंगे और हमारी जैसी नमाज भी अल्लाह उसको कबूल कर ले। ये हमारा नजरिया है। चुनाचे नक्शबंदी सिलसिले के एक बहुत बड़े अल्लाह वाले थे,
अचानक उनके नमाज में हुजूर कल्बी गायब हो गई। थोड़ी देर के लिए बार बार वो तवज्जो होना चाहते हैं मगर उनकी तवज्जो गैर हो रही है, बार बार दूसरे ख्याल आ रहे हैं। हम सोचना ये वसवसे कहीं क्यों आ रहे, क्या करना, एक ऐसा नुस्खा बता दो जिससे पूरे वसवसे चले जाए। ऐसा नहीं होता, ऐसी कोई गोली नहीं है, कोई ऐसी दवा दुनिया में नहीं है। एक बात बोल दो या कोई एक वजीफा ऐसा बता दो जिससे पूरे वसवसे बिल्कुल रोड साफ हो जाए वसवसों का, ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता। नमाज में जब रुकावटें आने लगी तो वो अपने शेख के पास रुजू हुए, हजरत मुजद्दिद अल-फैसानी शेख अहमद सरहिंदी रहमतुल्लाह अलैह। तो हजरत मुजद्दिद अल-फैसानी रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद थे, वो रुजू किए, मुराकिब हुए कि इसके नमाज में क्यों ये रुकावटें आ गई। तो उन्होंने फरमाया, मुजद्दिद अल-फैसानी रहमतुल्लाह अलैह ने, तुम चंद दिनों से ना महरम को, औरत को देख रहे हो, जिसकी वजह से तुम्हारी नमाज में ये हुजूर कल्बी खत्म हो गई। वो कसम खाकर कहने लगे, सरकार मैंने बिल्कुल किसी भी गैर महरम को नजर उठाकर भी नहीं देखा, मैं चाहकर भी नहीं, ना चाहकर भी नहीं देखा, पहली नजर तो माफ है वो भी मैं नहीं देखा, कसम खाकर कह रहे हैं। तो शेख को भरोसा था अपने मुरीद पर, ये झूठ तो नहीं बोलेगा, तरबियत हो रही है। कभी ये हम पूछते शेख से, जरूरत ही नहीं है ना, उस माल की जरूरत ही नहीं है, नमाज में अचानक ऐसा हो गया, नमाज में ये कैफियत थे, ये ख्याल, जो ख्याल आया उस ख्याल का भी जिक्र करते थे लोग इस्लाह के वास्ते। हमारे पास कहां इस्लाह की जरूरत किसको है, जो भी चाह रहा शेख तारीफ कर देना, कोई मकाम मुझे अता कर देना, कोई ऐसा जुमला मेरी शान में बोल देना, बस हर शख्स हर मुरीद ये चाह रहा शेख के पास मेरा मकाम हो जाए। भाई उसका आसान तरीका है, अपने बातिन को दुरुस्त कर ले, शेख की नजर बातिन पर पड़ती है, हमारे चाल ढाल से पहले बातिन को देखता है शेख, वो फन और वो लाइन ही बातिन का है। बातिन में तो हजारों किस्म की गंदगियां हैं, उसके बाद भी ख्याल ये है कि शेख की तवज्जो मेरे ऊपर रहे, अल्लाह की सारी रहमत कायनात में जो फैली हुई है सब मुझ एक पर ही बरस जाए। हाय ये तो ये है हमारी, और हम एक छोटी आदत भी छोड़ नहीं सकते, थोड़ी सी फितरत भी छोड़ नहीं सकते, जिक्र नहीं चल रहा तो 5 मिनट के लिए भी काम छोड़ के जिक्र के लिए बैठ नहीं सकते, मुराकबे के लिए बैठ नहीं सकते। कोई किसी प्रोग्राम में गए, थोड़ी ताखीर हो गई, हल्का ताखीर हो गया, फोन निकाल के बढ़ जाते हम, भाई थोड़ी देर के लिए जो जिक्र दी है अंदर ही अंदर है, वो तवज्जो लेकर बैठे नहीं हो सकता, यानी तो उस थोड़ी सी देर में सो जाते, भाई अब जिक्र शुरू होने के लिए 10-15 मिनट तो बाकी है, थोड़ी देर सो जाएंगे, ऊंग कर ही सही नींद का मजा ले लेते हैं। तो उनको फिक्र थी उस बात की, मेरी नमाज इस तरह खराब क्यों हो गई। तो शेख से कहने लगे, मेरी नमाज बहुत खराब हो गई है, मैं किसी गैर महरम को नजर उठाकर भी नहीं देखा, आप जो कह रहे हैं आपकी बात भी झूठ नहीं है, मगर मेरा हाल मैं कर रहा हूं। तो फिर मुजद्दिद अल-फैसानी रहमतुल्लाह अलैह फिर मुराकिब हुए, तो मुराकिबे से उठकर मुस्कुराते हुए कहने लगे, तुम्हारे घर में कौन कौन रहते हैं। तो उन्होंने फरमाया, मैं और मेरी बीवी है, उसके अलावा मेरी एक बेटी है, मेरी एक बेटी है। कहा कि क्या वो तुम्हारी सगी बेटी है। कहा कि नहीं, मेरी सगी बेटी नहीं है, मुझे औलाद नहीं हुई, इसीलिए मैं जो है अपने पड़ोस की लड़की को लेकर पाल लिया हूं, मुंह बोली बेटी है मेरी। तो मुजद्दिद अल-फैसानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि वो लड़की 3 दिन पहले बालिग हुई,
और जिस तरह रोजाना तुम्हारे घर में रहती थी वैसे ही है, पहले भी तुम देखते थे, अब भी देख रहे हो, पहले भी बेटी की नजर से देखते थे, अब भी अगरचे के बेटी के नजर से ही देख रहे थे, मगर तीन दिन से जब वो बालिग हो गई तो तुम्हारा उस लड़की को देखना हराम था, अजनबी औरत को देखना और उसको देखना दो ही बराबर था। भाई बेटी होने की नजर से देख रहे हैं तो उसका असर कल पर यह हुआ कि नमाज में जो तवज्जो पहले की जैसी है उसमें थोड़ी थोड़ी रुकावट आ रही है और इनको फिक्र भी हो गई उसकी। इस वाकये से कितनी बातें खुल गई। मुंह बोली बेटी अपनी बेटी नहीं हो सकती। अब आज जो बेहयाई बेपर्दगी जो आम है उससे किसी का कल्ब सलामत हो सकता है? इसको कोई बड़ी बात समझते ही नहीं हम। सरकार द्वारम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, अब ये तो मैं वाकिया एक औलिया अल्लाह का बताया, तो हुज्जत नहीं है, मगर अहले तारीख के लिए ये बिल्कुल हुज्जत है। सरकार द्वारम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत सय्यदना अली शेर खुदा रजी अल्लाह तआला ने पूछते हैं कि या रसूल अल्लाह, नमाजों में अगर वसवसे आ रहे हैं तो उसकी वजह क्या है? मैं अपने नमाज में वसवसों को कैसे दूर करूं? कौन पूछ रहे हैं? ये बादशाह है नमाज में, सय्यदुल मुसल्लीन है, हजरत अली जैसी नमाज नबियों के बाद शायद ही कहीं पड़े होंगे। नमाज का आलम यह है जिनका, भूल जाते थे हर शय को, बीवी बच्चों को तक भूल जाते थे अजान सुनने के बाद। ये कैफियत जिनकी होती थी वो हुजूर से रिश्ते में सुसरे हैं, उनसे पूछ रहे हैं कि इसकी वजह क्या है, तो हुजूर क्या जवाब देते हैं? हुजूर फरमाते हैं कि जब भी किसी नामहरम पर तुम्हारी नजर पड़े तो नजर को झुका लो, तुम्हारी नमाज में लज्जत खुद ब खुद आएगी, उसकी रुकावट है। क्या मामला हो रहा है इनमें? सवाल करने वाले को भी हिजाब नहीं है, जवाब देने वालों को भी हिजाब नहीं है। सवाल क्यों? क्या सवाल करने वाला भी इस्लाह चाह रहा है और जवाब देने वाले भी इस्लाह चाह रहे हैं। एक छोटी सी मिसाल बताया, ये मामूली सी चीज जिसका इफेक्ट इतना होता है, तो जिनकी नमाज दुरुस्त हो जाती है उसका कितना बड़ा मकाम होगा, वो कितना पाकीजा आदमी होगा। इसीलिए नमाजियों के बड़े फजाइल जो आए हैं ना, नमाजी वो है, नमाज अफजल अमल है, कौन सा नमाजी है वो कौन सी नमाज है? ये वो नमाज है जो इन सारी चीजों से पाक हो जाए। अब हजरत सय्यदना सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ एक इंतहाई अजीब वाकया पेश आया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम, कुरान में उसका जिक्र हुआ, अल्लाह ताला ने बड़ी तारीफ किया है सुलेमान अलैहिस्सलाम की, वहबना ली दाऊद सुलेमान, हमने दाऊद को, दाऊद अलैहिस्सलाम को सुलेमान अता किए हैं, निअमल अब्द, क्या अच्छा बंदा है। अल्लाह बंदे को कह रहा है कि ये क्या ही अच्छा बंदा है, इन्नहु अव्वाब, ये क्या है, हमेशा हमारी तरफ रुजू रहते थे, इन्नहु अव्वाब, कभी भी हमसे गाफिल नहीं होते थे। अव्वाब का मतलब है असल में लौटना, लौटते रहना हमेशा, पलटते रहना हमेशा। अब वाकया क्या हुआ, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के सामने एक जंग का मौका था, तो आपने हुक्म दिया अपने सिपाहियों से कि जाओ अच्छे जो घोड़े हैं जंग में, जो अच्छी तरह से काम आ जाए ऐसे घोड़ों को मेरे सामने पेश करो। इद उरिद अलैहि बिल अशी साफिनातुल जियाद, तो वो जब घोड़े पेश किए तो बिल अशी, वो रात का करीब वक्त है, असर का वक्त था, असर का वक्त करीब होने का मौका था। अब वो घोड़े कैसे थे? साफिनात, बिल्कुल असली नस्ल के थे, जियाद एकदम उम्दा किस्म के, बल्कि वो उन घोड़ों की तारीफ मुफस्सिर ने की है
کہ اس وقت روئے زمین پر جو انتہائی حسین اور عمدہ طاقتور گھوڑے تھے وہ گھوڑے لا کر پیش کر دیے. وہ گھوڑوں کو دیکھ کر ان کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے اسی میں مصروف ہو گئے. یہ آج کل کے لوگوں کو معلوم نہیں ہوتا, وہ یہاں کے لوگوں کو بالکل گھوڑوں کی عمدگی کیا ہے وہ تو سمجھ میں نہیں آتا. جس طرح ہمارے پاس ایک اچھی قسم کی نئے ماڈل کی گاڑی دیکھے اس کے الگ الگ جو ہے آپشنز ہیں, اس کے الگ الگ سیٹنگز ہیں, نیا ماڈل آ کے ہے, تو ہم کسی ایسی نئی چیز کو دیکھ کر اس میں ایسا مصروف ہو جاتے جس سے بہت سارے کام ہم سے فراموش ہو جاتے ہیں. تو ان گھوڑوں کا معائنہ کر رہے تھے, آپ کی نیت یہ تھی کہ یہ جنگ میں کام آئیں گے یا نہیں یا کتنا کام آئیں گے وہ دیکھ رہے تھے. اور اس معائنے میں کیا ہوا, عصر کی نماز کا وقت, عصر کی نماز آپ پر فرض تھی, وہ نماز چھوٹ گئی, وہ نماز چھوٹ گئی. اب ایک اور بحث ہے کہ نماز نبی سے چھوٹ سکتی کیا نہیں ہو سکتی, یہ ایک یہ بحثیں ہیں بہت ساری. ایک آسان انداز اس کو حل کر دیں گے, وہ یہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام سے جو کچھ لغزشیں اور کوتاہیاں ہوئی ہے کوئی ان سے گناہ سرزد نہیں ہوا. بعض ایسے معمولی عمل ان سے سرزد ہوئے جس کی وجہ سے اس معمولی عمل کو ترک کرنے کے سبب اللہ تعالیٰ ان کو بڑا مقام دینا چاہتا تھا. یہ مقصد تھا اصل میں, ایک معمولی عمل کو سہارا بنانا پڑتا تھا. جیسے توبہ اور استغفار اللہ تبارک و تعالی کی بہت بڑی عبادت ہے, اس عبادت کے جو فیوز ہے اللہ کے جو صفات ہیں بخشش کے, ان صفات کے برکت حاصل کرنے کے واسطے اللہ تعالی نبیوں سے ایسا کچھ معمولی کام کرواتا اور ان کے دل پر اس بات کو ڈال دیتا ان کے دل کے اندر کہ تم سے ایک چوک ہو گئی ہے, تو وہ توبہ کرنے لگتے اور استغفار کرنے لگتے, جس کی وجہ سے وہ جو بڑے بڑے مقامات استغفار کے ہوتے تھے وہ سب ان کو ملتے تھے. دیکھیں ٹھنڈے پانی کی اہمیت کب معلوم ہوگی, بالکل ٹھنڈے موسم میں بیٹھے ہوئے ہیں, سردی کا موسم ہے, اس وقت آپ روح افزا پیش کریں گے تو کون پینے والا ہے, نہ روح معلوم ہوگی نہ افزا معلوم ہوگا کسی کو. اس کی اہمیت تو اس شخص کو معلوم ہوگی جو گرمی میں تپ کر آیا ہے, تڑپ کر آیا ہے گرمی کو محسوس کر کے, اس کے سامنے ایسے گرمی سے دھوپ کے ماحول میں آنے والے کے سامنے اگر ٹھنڈا پانی پیش کریں گے تو وہ برابر شکر گزار ہوگا. اسی لیے اللہ تعالیٰ انسان کو بھوک دیا اس کے ساتھ کھانا دیا, پیاس دیا پھر پانی کا انتظام کیا, انسان کے اندر اقتصادی رکھا اور حاجت روائی بھی رکھا, دو چیزیں رکھا, اس کو حاجت بھی پیش آنا ہے پھر حاجت روائی کی طرف بھی جانا ہے. اگر اس کو حاجت ہی پیش نہیں آئی تو پھر حاجت روائی کیسے معلوم ہوگی, اس کو خود ایک کمی خود بخود لاتے ہیں. بیماری آنا, حضرت ایوب علیہ السلام پر جو بیماری آئی وہ نعمت تھی ان کے واسطے, یہ اور بات ہے کہ یہ بات ہمیں سمجھ میں نہیں آتی اور بعض لوگ سمجھ بھی نہیں سکتے کبھی. اس کے ذریعے سے جو مقامات ملے تھے وہ بیماری تو ختم ہو گئی مگر وہ ابھی طالب تھے کہ اے اللہ یہ بیماری ختم کیوں ہوئی, اس سے جو مقامات اور لذتیں ملتی تھی وہ ختم ہو چکی ہیں. بعض صورتوں میں ہمیں تو کمی نظر آتی ہے مگر وہ کمی نہیں ہے. اب دیکھیے مقام کیا ملا حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام کو, جب آپ ان گھوڑوں کے عمدہ گھوڑوں کے معائنے سے فارغ ہوئے تو خیال آیا کہ حتی توارت بالحجاب, سورت تو غروب ہو گیا میری نماز تو گئی, تو فوراً آپ کو غصہ ہوا, غصے میں آ گئے, کس پر غصے میں آئے, جلال آ گیا کس پر, سپاہیوں پر, گھوڑوں پر, اپنے نفس پر. ہمارا کوئی نقصان ہو گیا تو پہلے ہم غصے میں آتے اور وہ غصہ اپنے آپ کو چھوڑ کر کسی ایک پر اتار دیتے. یہ تو انتہائی خبیث قسم کے انسانوں کی عادت ہے, نقصان تو ہوا اور اپنے آپ کو بچا کر رکھ لیے.
जलाल में आ गए और जो है उन घोड़ों के सरों को बिल्कुल मार दिए। जितने घोड़े थे, उम्दा घोड़े, जिनसे आपको मोहब्बत हो गई थी थोड़ी देर के लिए, दिल का लगाव हो गया था। فقال اني احببت حب الخير عن ذكر ربي, क्या कुरान कह रहा है, अल्लाह की याद को छोड़कर मैं इनकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो गया, मसरूफ हो गया, ऐसी चीज को रखना ही मेरे लिए जायज नहीं है जो मुझे अपनी तरफ माइल करके मेरे परवरदिगार के जिक्र से गाफिल कर दे। सारे घोड़ों को जिबा कर दिया। فتفق مسحم بالسوق والاعناق, उनके टांगों को पिंडियों पर छुरी फेर दिए और उनके गर्दनों पर फेर दिए। अल्लाह तबारक व तआला को यह अदा उनकी पसंद आ गई। क्या पसंद आ गई? नमाज छूटी, सब ये देख रहे हैं। अब इस बहस में पड़ गए मुफस्सिरीन, बहुत से मुफस्सिरीन इस बहस में पड़ गए कि नमाज छूटी नहीं छूटी, नबी से हो सकता नहीं हो सकता, शैतान चक कर दे दिया। अल्लाह तबारक व तआला खुद नबियों को पाक रहना रखना चाहता है तो ये जिक्र कुरान में क्यों कर रहा है? ये बताने के वास्ते कि ये अदा इतनी पसंद आ गई कि मेरे बंदे को मेरे जिक्र से गाफिल होने का कितना असर हुआ, जिसके बदले में उसने किस चीज की कुर्बानी दे दी, क्या चीज छोड़ दिया। इस वाकये से ये पता चल रहा है, नतीजा ये देना चाहते हैं अल्लाह ताला कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास घोड़ों की अहमियत नहीं थी, अल्लाह के जिक्र की अहमियत थी, नमाज की अहमियत थी, तवज्जो बहक होने की अहमियत थी, इसीलिए नमाज के छूटने पर इन घोड़ों को खत्म कर दिए। बात समझ में? बज़ाहिर वाकये से मालूम हो रहा है कि वो जो है घोड़ों के पीछे लग गए, घोड़ों के मुआयने में रखकर नमाज छोड़ दिए। अगर घोड़ों से ही मोहब्बत होती तो घोड़ों को खत्म नहीं करते थे। जरा ये तो करके देखे कोई, जो चीज हमें अल्लाह की याद से रोक दे उसको छोड़ के देखो, नहीं छोड़ सकते हम। इस आयत की तफसीर में लिखे हैं सहाबा इकराम के हालत नमाज में, हजरत अबू तलहा अंसारी हालत नमाज में ठहर के एक परिंदा जो है इनके बाग में घुस गया, बहुत बड़ा बाग था उनका। ये रुकावटें बता रहा हूं, नमाज में तवज्जो बहक होने से रुकावट बनने वाली चीजें क्या क्या है, और वो चीजें जब रुकावट बनी तो उसको क्या किए वो लोग। हालत नमाज में अपने बाग में नमाज पढ़ रहे थे, एक परिंदा घुस गया और वो बाग इतना बड़ा था कि उस परिंदे को निकलने का कोई जगह ही नहीं मिला, कोई जगह नहीं मिली उसको, बिल्कुल ऐसे ही बाग में फिर रहा था। तो उनके दिल में ख्याल आया कि वाह मेरा बाग तो कितना बड़ा है, एक परिंदा घुस गया तो उसको निकलने के लिए इतनी ताखीर हो गई। अपने बाग के बड़ा होने का जो ख्याल आया तो फौरन उसके साथ ही ख्याल आया कि मैं बाग की तरफ मुतवज्जे हूं, तहरा किसके बारगाह में हूं और ख्याल किसका कर रहा हूं। नमाज से फारिग होने के बाद बारगाह है रिसालत मुआफ़ा में हाजिर होते हैं और अर्ज करते हैं कि या रसूलल्लाह मैं नमाज के लिए ठहरा था, ये नफिल नमाज थी उनकी, नमाज के लिए ठहरा हुआ था तो ये ख्याल इस तरह से वाकया पेश आया, परिंदा घुस आया और मेरे दिन में यह ख्याल आया मेरे लिए क्या हुक्म है, मेरे लिए क्या हुक्म है। बाज रिवायत के मुताबिक इस वक्त सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुलेमान अलैहिस्सलाम के उस वाकये को बयान किए और बाज मुफस्सिरीन ने लिखा कि उस वक्त ये आयत नाजिल हुई थी। जैसे ही उन्होंने कहा यह आयत नाजिल हुई, कुछ हुक्म ने हुजूर ने हुक्म नहीं दिया, सुलेमान अलैहिस्सलाम के नमाज में जो चीजें रुकावट बन गई थी उन चीजों के साथ सुलेमान अलैहिस्सलाम ने क्या सुलूक किया, तुम भी वो सुलूक करो, हुजूर ने हुक्म नहीं दिया, वो आयत सुनना था, सीधा उठ के कुछ अर्ज नहीं किए, कुछ नहीं कहे, सीदा घर गए, दस्तावेज लाके और सरकार द्वारा की खिदमत में रख दिए और कहने लगे या रसूलल्लाह ये बाग मैं आपको हिबा कर रहा हूं, आप अल्लाह की राह में लगा दे, मुझे उस बाग की जरूरत नहीं, जो बाग मुझे अल्लाह की याद से उसके बारगाह में ठहरे हुए भी मुझे अनजान कर दे, मुझे उस बाग की जरूरत नहीं है।
ये शायद ये मजमून बोलना भी बेकार है इस दौर में। इस दौर में ये मजमून बोलना भी बहुत बेकार है। ये सब तो नहीं हो सकता, नमाज जाती तो जाने दो, हम ये सब तो नहीं छोड़ सकते। जब सुलेमान अलैहिस्सलाम ने ये काम किया तो अल्लाह तबारक व ताला उससे बड़ी नेमत अता फरमाया। अब हम सोचते हैं ना, ये चीज अगर छोड़ देंगे तो फिर मेरा क्या होगा। जो चीज रुकावट बनी है वो चीज इंतहाई हमारी काम आने वाली चीज है, अगर उसको हम कुर्बान कर देंगे तो उसका रिप्लेस क्या होगा फिर, ये सोचकर हम उस चीज को नहीं कर सकते। मगर अल्लाह के पास उसूल है, जो अल्लाह तबारक व ताला के लिए जो बंदा अपनी चहेती चीज छोड़ देता है, अल्लाह तबारक व ताला उसके गुमान से भी वरा चीज को अता फरमाता है, वो चीज अता करता है जिसकी तरफ कभी उसका गुमान भी जा नहीं सकता था। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जमीन पर सफर करने वाली सवारियों को अल्लाह की याद पर कुर्बान कर दिए, नमाज पर कुर्बान कर दिए, तवज्जो बहक होने पर जो रुकावट बनी थी उन सवारियों को वहां पर अल्लाह के लिए कुर्बान कर दिए। तो अल्लाह ताला ने आगे ही आयत में फसखरना लहु रिहा तजरी बि अम्रिही रुखाअन हैथु असाब, तो अल्लाह ताला ने कहा कि ऐ सुलेमान, मेरी जिक्र के खातिर, मेरे नमाज के खातिर तुमने इतना बड़ा काम किया, इतना बड़ा, इतनी बड़ी कुर्बानी दिए, चलो अब तुम्हें जमीन की आम सवारियों पर सवार होने नहीं दूंगा, बल्कि आज के बाद तुम्हारी सवारी के लिए हवा का इंतजाम करूंगा, तुम जिधर जाना चाहो हवा को हुक्म दो, हवा तुम्हारे वैसे ही ताबे होंगी जिस तरह तुम्हारे घोड़े तुम्हारे ताबे होते हैं। वलकद फतन्ना सुलेमान व अल्कैना अला कुर्सियही जसदन सुम्मा अनाब قال ربي اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب اس کے بعد پھر کیا فرمائے والشياطين كل بناء وغواص اور جنات کو بھی ہم تمہارے تابع کر دیے۔ جو گیا اس سے بہتر ان کو ملا۔ اب اسی طرح حضرت ابو طلحہ انصاری کو بڑے بڑے مقامات ملے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے موئے مبارک کا خاص گچھا ان کے پاس تھا۔ خیر یہ بہت اہمیت کی چیز ہے۔ تو ایک اور آیت میں تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا، اس کا مختصر خلاصہ کر کے بات ختم کروں گا۔ حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى، ये आयत भी इसी आयत के साथ जुड़ने वाली है। अपने नमाजों की हिफाजत करो, हाफिज़ का असल मतलब है नमाजों की पाबंदी करो। वस्सलाति वुस्ता, खास कर दरमियानी नमाज, दरमियानी नमाज। इसमें मुफस्सिरीन के इतने कौल है कि पांचों नमाजों की कौल उसमें है। किसी ने फजर कहा, किसी ने जोहर कहा, यानी दरमियानी नमाज कौन सी है, दरमियानी नमाज कौन सी है। तो इसमें अहलुल्लाह ने, सूफिया इकराम ने जो तफसीर की है वो ये कि अपने नमाजों की पाबंदी के साथ हिफाजत करो। जो आम मुफस्सिरीन की तफसीर है उसको ही निकालने की जरूरत नहीं है, पाबंदी से हिफाजत करो। वो ये है कि जिस तरह फजर की नमाज में अगर तवज्जो बहक होकर हुजूर कल्बी के साथ नमाज पढ़े, जोहर में भी उसी बात का लिहाज रखो, असर में भी उसका लिहाज रखो। बिलखुसूस सलात उस्ता का मतलब यह है कि हर नमाज का दरमियानी हिस्सा, हर नमाज का दरमियानी हिस्सा जो भी है। दरमियानी हिस्सा क्या है, दरमियानी हिस्से का मतलब असल में वुस्ता का मतलब दरमियान होना कोई जरूरी नहीं है, बराबरी का मतलब है। वकदालिक जालनाकुम उम्मतन वसता, दरमियानी दरमियानी हिसाब से चलो, यानी किसी भी काम के करने में कोई भी कोताही नहीं होने के लिए, कोताही से महफूज रखने के लिए वुस्ता का लफ्ज इस्तेमाल होता है।
یعنی نماز پڑھو تو ایسی پڑھو کہ نماز کے ابتدا سے لے کے انتہا تک اس کی حفاظت کرتے رہو، تھوڑی دیر کے لیے بھی اپنی آنکھ کو غافل مت رکھو۔ وقوموا للہ قانتین، اس کی تفسیر خود اللہ فرما رہے ہیں، قوموا للہ قانتین، اللہ کے سامنے ٹھہرو۔ تو کیسے ٹھہرو؟ اس کی تفسیر حضور نے فرمایا اسکنوا فی الصلاۃ، نماز میں سکون کے ساتھ ٹھہرو، مکمل سکون کے ساتھ۔ سکون کب ہوتا؟ سکون کا مزداق کیا ہے؟ ایک سے چار خیالات آ جائے تو اس کو سکون کہیں گے۔ ایک سو ہو کر ٹہرنے میں سکون ہے، ایک سو ہونے میں، ایک ہی چیز کی طرف توجہ ہو، ایک ہی ذات کی طرف توجہ ہو، یہ سکون ہے، اس کے علاوہ سکون نہیں ہے۔ تو دوستو نماز ایک معیار ہے اہل اللہ کے پاس۔ وہ جو واقعہ سنا رہا تھا حضرت شیخ احمد سرہندی مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ، جو فرما رہے تھے کہ تم جو ہے ایک اجنبی عورت کو دیکھ رہے تھے، اگرچہ کہ خیال نہیں نیت نہیں۔ آج کل لوگ کہہ دیتے نا بھائی ہماری نیت، دل صاف ہونا صاف پردہ کرنے سے کیا ہوتا؟ اتنے جاہل لوگ کوئی اور نہیں رہتے، ہمارا تو دل صاف ہے اس لیے ہم آپس سے مل کے بات کر سکتے، بھابی دیور بیٹھ کے باتیں کر لیتے رہتے، سالیوں سے خفشپ چلتے رہتا، بھائی ہمارا دل تو صاف ہے۔ کیا تمہارا دل مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ کے خلیفہ اور مرید سے بھی زیادہ پاک تھا؟ یہاں تک کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج کو، ازواج مطہرات کو اللہ تاکید کر رہا ہے، وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ ذَلِكُمْ أَطْهَرُ لِقُلُوبِكُمْ وَقُلُوبِهِنَّ۔ صحابہ سے کہہ رہا ہے کہ جب تم ازواج مطہرات سے کچھ کوئی مسئلہ پوچھنا چاہو، کوئی چیز مانگنا چاہو، تو پردے میں رہ کر گفتگو کرو، یہ تمہارے لیے بھی پاکیزہ ہے، ان کے لیے بھی پاکیزہ ہے۔ یہ ایک سبب ہو، کئی اسباب ہیں اس کی، پہلے بھی میں عرض کر چکا ہوں، جس چیز سے ہمارا دل لگا ہوا ہے وہ چیز نماز میں ہمارے دل کو کھینچ لے، وہ جو بھی چیز ہے دل میں کسی کو اگر جگہ دیے نماز میں وہ چیز آ کر بتلاتی کہ تم نماز میں۔ اب ہم بھی اپنا جائزہ لے کر دیکھ لیں، جیسے ہی نماز میں کسی چیز کا خیال آیا تو سمجھے کہ ہماری محبوب چیز وہی ہے، درست ہے ہماری نماز کا مطلب یہ، پہلے اس کی تڑپ ہونا چاہیے، اس سے دل لگانا چاہیے، اس سے شوق ہونا چاہیے، تب کہیں جا کر اس کا مزہ ملتا ہے۔ انشاءاللہ آگے اور ہو تو ہم گفتگو کریں گے۔ میں اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ جو کچھ کہا گیا سنا گیا عمل کی توفیق عطا فرما، ہمارے حال پر رحم و کرم فرما، تجھے واسطہ ہے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ السلام علیکم۔